आज का मंडी भाव मनासा दिनांक 3 जून 2026। 3/6/2026। ये लहसन है भैया, भुवनेश्वर से आए हैं रोहित जी पाटीदार। लहसन लेकर आए हैं भाई साहब। क्या क्या बिका है, कैसा क्या माल है? भैया ये मीडियम माल आया था जल्दी अभी, तो ये 8,400 लगा। और क्वालिटी है, क्वालिटी मीडियम क्वालिटी है, मीडियम क्वालिटी होल माल है। और कौन सा बिजवारा, कौन सा भाई साहब? ये देसी बीज है। और मनासा मंडी में बिका है 8,000। रोहित पाटीदार भुवनेश्वर।